चिड़िया के हगने से किसी का किस्मत बदल जाए ये सिर्फ कहानियों में नहीं असली में भी होता है। इस आदमी के सर पर पोटी गिरी और उसी दिन उसकी किस्मत करोड़ में फट गई। ये है लियाम, लंदन में रहने वाला एक सिंपल सा आदमी। एक दिन ये फुटबॉल मैच देखने स्टेडियम जाता है और जैसे ही सीट पर बैठता है ऊपर से कबूतर आता है और उसकी सर पर पोटी कर देता है। पूरी भीड़ हंस रही थी, लियाम खुद शर्म में से लाल हो गया। गुस्से में जाकर एक रैंडम टीम पर बेट लगा देता है जिस पर कोई बेट नहीं लगाता। जब मैच शुरू होती है तो अंडरडॉग टीम जीत जाती है। लियाम का 500 का बेट 1.5 करोड़ का बन जाता है। जब मीडिया ने बोला आपके विनिंग सीक्रेट क्या है, लियाम बोलता है बस ऊपर से ब्लेसिंग आई थी गंदी वाली। मेरे भी सर पे गिर जाए यार, मेरी भी किस्मत करोड़ में फट जाएगी।